हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ सोनिया। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आज मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ क्लॉथ ड्रायर स्टैंड रिव्यू। ये मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया है और ये मुझे 2599 रुपीज़ में मिल गया है। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इसके साथ इसे हमें कैसे अटैच करना है ये इस पेपर के ऊपर दिखाया गया है। बारिश के सीज़न में तो हमारे घर में ये स्टैंड चाहिए ही, क्योंकि ये स्टैंड मूवेबल है और आप इसे कहाँ भी रख सकते हैं। इसे एडजस्ट करने के लिए इस तरीके से छोटे बड़े रॉड दिए गए हैं और जॉइन के लिए इस तरीके के प्लास्टिक के हैं और ये जो है वो रैक है कपड़े सुखाने के लिए। अगर आप ये स्टैंड ख़रीदना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ज़रूर चेकआउट करके लीजिएगा। सबसे पहले हमें इसका जो बेस है वो रेडी करना है, तो इसके लिए हमें 2 रॉड चाहिए। तो इसके अंदर इसे ज्वाइन करने के लिए स्क्रू भी दिए गए हैं, ये इसी के साथ दिए हैं। तो ये जो 2 रॉड है इसे हम अच्छे से फिट कर लेंगे। तो ये बेस रेडी हो गया है। तो आप वीडियो में देख ही सकते हैं इस स्टैंड को हमें कैसे असेंबल करना है। दो रॉड के बीच में हमें इस तरीके का प्लास्टिक का जो मिलता है ये अटैचमेंट है, तो इसे हमें इस तरीके से अटैच करना है। तो कुछ इस तरीके से हमने इसे असेंबल कर लिया है। इसी के साथ इस तरीके से छोटे रॉड आता है, इसे भी हमें इस तरीके से असेंबल करना है। इस स्टैंड की कैपेसिटी 60 केजी तक है, मतलब ये स्टैंड 60 केजी वेट ले सकता है। तो आप सोच सकते होंगे कि ये स्टैंड कितना स्ट्रॉन्ग है। तो ये स्टैंड ऊपर से कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब हम इन रैक को इस तरीके से अटैच करना है और इसी के साथ जो स्क्रू दिए हैं वही स्क्रू हमें इस तरीके से यूज़ करना है। यहाँ पे इसे हमें बहुत ही अच्छे तरीके से टाइट करना है ताकि ये ना निकले। तो कुछ इस तरीके से हमारा ये पूरा स्टैंड जो है वो रेडी हो गया है। इस स्टैंड की हाइट 6.5 फीट है। इसके बेस में व्हील लगाई हुई है ताकि आप इसे कहाँ भी मूव कर सकते हैं इजीली, और साइड में हैंगर लटकाने के लिए भी दिया गया है। इसे आप इस तरीके से फोल्ड करके भी रख सकते हैं। अगर आपको इसके ऊपर कोई कपड़े नहीं सुखाने हैं तो इस तरीके से आप फोल्ड करके रखिए।